अगर आप भी अपने उंगलियों को फोड़ते हो तो इस वीडियो के बाद कभी नहीं फोड़ोगे, क्योंकि जब आप उंगलियों को मजे से फोड़ते हो तो आपको लगता है कि आप अपने हड्डियों को फोड़ रहे हो। असल में जॉइंट के बीच में सिनोवियल नामक फ्लूइड होता है जो जॉइंट को एक दूसरे से घिसने से बचाती है, और जब आप उंगलियों को फोड़ते हो तो जॉइंट एक दूसरे से दूरी बनाने लगती है, जिसके चलते सिनोवियल फ्लूइड के साइज बढ़ जाते हैं और उसमें मौजूद गैस रिलीज होकर फट जाते हैं। लेकिन उंगलियों को बार बार फोड़ने से पकड़ कमजोर हो जाती है।